हेलो गाइस, जिया लुब्रिकेंट आपको दीपावली के शुभ अवसर पर अपने क्षेत्र में अपना पर्सनल बिजनेस ओपन करने के लिए जिया लुब्रिकेंट आपको डिस्ट्रीब्यूटर और डीलरशिप प्लानिंग अवेलेबल करवाएगी। व्यक्ति यदि अपना बिजनेस के लिए इंटरेस्टेड है, वह व्यक्ति हेड ऑफिस जयपुर कॉन्टैक्ट कर सकता है। जिया लुब्रिकेंट्स इंजन ऑयल्स एंड ग्रीस का बिजनेस आपके लिए सभी प्रकार के साधनों का, सभी प्रकार का इंजन ऑयल एंड ग्रीस अवेलेबल करवाएगी। आप चाहे अपने ज़िले में सभी तहसीलों में सप्लाई कीजिए, छोटे छोटे डीलर बनाइए, मैकेनिक को डायरेक्टली सप्लाई कीजिए। ये सब डिस्ट्रीब्यूटर एंड डीलर के अंडर में होता है। डिस्ट्रिक्ट के अंदर डीलर डिस्ट्रीब्यूटर द्वारा अवेलेबल करवाया जाता है। कंपनी के द्वारा सभी प्रकार के इंजन ऑयल आपको समय समय पर जो कंपनी की स्कीम्स है वो सभी आपको अवेलेबल होगी। जिया लुब्रिकेंट ऑल टाइप्स के सभी इंजन ऑयल्स आपको अवेलेबल करवाएगी। जिया लुब्रिकेंट रखे आपके इंजन का ख्याल।